ये लूसी को आज रोज़ आधा किलो चिकन से अभी अपग्रेड करके 750 ग्राम्स किया है। पौना किलो चिकन, देखो कैसे पतली हो गए हैं। रोज़ आधा किलो कम पड़ रहा है उसको। देखो अभी कैसे खा रही है, देखो दूर चली गई है तो। हाँ, ये है 750 ग्राम। ये है उसका पूरा चिकन ब्रॉथ। हल्दी डाली है मस्त। कैल्शियम कैल्शियम मिल रहा है उसको ज़बरदस्त। शी इज़ एंजॉइंग। कोविड वगैरह का कुछ फ़र्क नहीं है उसका। प्रोटीन डाइट, प्रोटीन्स, कैल्शियम एंजॉय कर रही है।